हेलो गाइस, क्या आप भी अपने अंदर हो रहे बार बार सूखी खांसी और कफ वाली खांसी से परेशान हो गए हैं? ऐसे में आपने बहुत सारे सिरप का इस्तेमाल किया होगा मगर आपको उससे राहत देखने को नहीं मिलता। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ एक ऐसे कैप्सूल के बारे में जो कि आपकी खांसी के लिए बहुत ही रामबाण साबित होने वाला है। जी हाँ गाइस, उस कैप्सूल का नाम है कफ ड्रिल डी कैप्सूल। दोस्तों, ये जो कैप्सूल होने वाला है इसके इस्तेमाल के बारे में बात करें तो आपको एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम खाना खाने के बाद लेना होता है। इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको डाइफेनाइट्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड के साथ में क्लोरफेनामाइन मैलेट देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इस कैप्सूल के प्राइस के बारे में बात करें तो मात्र 45 रुपए के आसपास आपको 10 कैप्सूल देखने को मिल जाता है।